अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इस कीबोर्ड का रिव्यू करने जा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि HP का कीबोर्ड है, बहुत ही ज़बरदस्त ये कीबोर्ड है। इसके बटन्स वगैरह की अगर बात करें तो बहुत ही सॉफ्ट इसके बटन्स हैं। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये 3 लाइट्स दी गई हैं। इसका मटेरियल ओवरऑल इसके आप थिकनेस देख सकते हैं कि थिकनेस बहुत कम है। वायर माउस है HP। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि HP का माउस है और बहुत इसकी ज़बरदस्त क्वालिटी है। ओवरऑल ये जो कीबोर्ड है बहुत ज़बरदस्त है। और इसके बटन्स वगैरह भी आप देख सकते हैं कि इसमें बटन्स काफ़ी ज़्यादा दिए गए हैं, जिनमें आप देख सकते हैं कि ये ऊपर कुछ इन्होंने शॉर्टकट्स दिए हुए हैं जो स्लीप करने के लिए। और यहाँ पे कुछ ये ब्राइटनेस, अगर आप लैपटॉप वगैरह के साथ कनेक्ट कर रहे हैं तो इसकी ब्राइटनेस और ये वॉल्यूम वगैरह की कीज़ हैं। और यहाँ से म्यूट का और माइक का ऑप्शन भी दिया गया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऑप्शन इन्होंने दिए गए हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और इसके अलावा यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि काफ़ी इसकी बिल्ड क्वालिटी जो है काफ़ी अच्छी है। और बटन्स आपको जैसे कि बताया गया हैं बहुत सॉफ्ट हैं। यहाँ पे ये फंक्शन कीज़ का ऑप्शन है, जिसकी मदद से आप यहाँ पे ये फंक्शन जो हैं इनके साथ यूज़ कर सकते हैं। आप इनकी मदद से ये ऊपर वाले तमाम बटन्स को यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा ये कीबोर्ड है। काफ़ी इसकी लेंथ आपको दोबारा दिखा सकता हूँ। ये देखिए, इसकी लेंथ काफ़ी ज़बरदस्त है और ये बहुत ही ज़बरदस्त एक है। अगर इसके प्राइस के हवाले से बात की जाए तो जो इसकी प्राइस है वो 500 रुपीज़ है। डिफरेंट सिटीज़ में इसकी प्राइस डिफरेंट हो सकती है, लेकिन यहाँ पे ये इसकी प्राइस 500 रुपीज़ है, जो कि बहुत एक चीप प्राइस में बहुत एक अच्छा कीबोर्ड है। तो इसको आप अपने लैपटॉप कंप्यूटर के साथ इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। और इसको मैं 1 साल से यूज़ कर रहा हूँ और ये इसमें किसी भी तरह का प्रॉब्लम नहीं आया। इसके बटन्स में कोई भी इसके टेक्स्ट वगैरह के जो ऊपर इसमें इशू नहीं आया। बटन्स भी इसके सॉफ्ट हैं, जैसे कि आपको बताया। काफ़ी आप देख सकते हैं काफ़ी सॉफ्ट इसके कीज़ हैं। तो आप एक अपने लैपटॉप के या कंप्यूटर के लिए एक चीप और एक अच्छा कीबोर्ड अगर लेना चाह रहे हैं जिसकी डिज़ाइन कुछ इस तरीके से हो, तो स्लिम हो, काफ़ी ज़बरदस्त हो, तो आप इस कीबोर्ड को ले सकते हैं, जो कि एक बहुत ज़बरदस्त और अच्छा कीबोर्ड है। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।